हेलो गाइस, कैसे हो सब। आप देख रहे हो मेरे टेक्निकल जय चैनल को। गाइस, मैं आज आपको जो टिकटॉक के अंदर ट्यूटोरियल चल रहा है वो एडिटिंग वाला, जो एक वीडियो नॉर्मल शूट करते हैं उसके बाद वो स्काई के ऊपर कुछ कलर चेंज करता है, तो उसके बारे में आज मैं आपको एडिटिंग सिखाने वाला हूँ। तो गाइस, सबसे पहले आप जाओ मेरे ये चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना अगर आपको अच्छा लगे तो। और गाइस, सबसे पहले आपको क्या करना है वो वीडियो बनाने के लिए, सबसे पहले आपको एक अपने मोबाइल फ़ोन से एक नॉर्मल वीडियो रिकॉर्ड करना है। ठीक है, वो आपको इधर मिल जाएगा वीडियो कैसे आपको रिकॉर्ड करना है। और रिकॉर्ड करने के बाद आपको अपने काइन मास्टर में जाना है। काइन मास्टर में जाने के बाद की एडिटिंग में आपको दोबारा से बताऊंगा। ठीक है गाइस, आपको अच्छी तरह समझ में आ गया ना। एक आपको नॉर्मल वीडियो रिकॉर्डिंग करना है, उसके बाद जो भी एडिटिंग होगी वो अपने काइन मास्टर में होगी। और आपको मैं बिना जो ग्रीन स्क्रीन होती है ना, बिना ग्रीन स्क्रीन से आपको मैं एडिटिंग करवाना सिखाऊंगा। और गाइस, आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो गाइस लाइक। काइन मास्टर पे आ चुके हैं गाइस। तो काइन मास्टर पे आने के बाद हमको सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले हमको ये प्लस के सिंबल पर क्लिक करना है। उसके बाद अपने को 960 का सिंबल चूज करना है। चूज करने के बाद जो हमने अपने नॉर्मल कैमरे से अपना नॉर्मल वीडियो रिकॉर्ड किया था ना, वो सबसे पहले मीडिया फाइल में जाएंगे हम। ये ध्यान रखना, अपने को लेयर में नहीं जाना, वीडियो मीडिया फाइल में ही जाना सबसे पहले। और हमने जो नॉर्मल वीडियो रिकॉर्ड किया उसको लेके आना है। ठीक है गाइस, यहाँ तक आप गाइस आप ऐसा करना, आप छोटा छोटा पॉइंट मिस मत कर देना। आप पूरा वीडियो देखना, पूरा वीडियो देखोगे तभी आप इसको अच्छी तरह एडिटिंग कर पाओगे। अगर आपने बीच में छोड़ दिया तो पूरा एडिटिंग आप देख नहीं पाओगे। तो गाइस, ये वीडियो को लाने के बाद हमको सबसे पहले क्या करना है, जहाँ पे हमारा ये हाथ, हम दोनों हाथ फैलाते हैं ना, तो यहाँ से अपने को कट करना है। यहाँ से अच्छी तरह गाइस, अच्छी तरह इसको कट करना। कभी ये ना हो कि आप अलग तरीके से कट कर दो तो आपका वीडियो फिर अच्छा दिख नहीं पाएगा। अब देखो, यहाँ से हमने ये स्प्लिट कर देना। इसको करने के बाद ये दोनों वीडियो अलग अलग हो जाएगा। और जो ये वीडियो हमने अलग किया है ना, दूसरा वीडियो अलग किया हमने, इसको अपने को कलर में जाना है। कलर फिल्टर में जाने के बाद यहाँ पर हमको ग्रीन वाले में जाना है। ये ग्रीन स्क्रीन कर देंगे इसको। ग्रीन स्क्रीन करने के बाद थोड़ा सा कलर हम थोड़ा सा और इसको सेट कर लेंगे, जिस तरीके से हमारा एडिटिंग थोड़ा अच्छा लगे। ये गाइस, मुझे बिल्कुल अच्छा लगा ये कलर, इस पे हो जाएगा अभी। गाइस, ये करने के बाद थोड़ा थोड़ा इसको मैं थोड़ा अच्छा दिखने के लिए थोड़ा इसको मैं क्रॉपिंग और कर देता हूँ थोड़ा, कि थोड़ा ज़्यादा लग रहा है मुझे। मैं इसको क्रॉपिंग थोड़ा नीचे से कर देता हूँ। गाइस, आप अपने हिसाब से थोड़ा अच्छी से क्रॉपिंग कर लेना, कभी आगे पीछे दोनों पार्ट को मत कर देना। अगर ये दोनों पार्ट आगे पीछे हो गए तो वीडियो अच्छा नहीं दिख पाएगा आपका। गाइस, ये देखो, दोनों मैंने कर लिया। और ये गाइस, आपको क्या करना है, यहाँ पे करने के बाद आपको इसको एक्सपोर्ट कर लेना है। एक्सपोर्ट करने के बाद दूसरा एडिटिंग होगा उसके बाद। गाइस, 2 मिनट के लिए मैं अपनी वीडियो एक्सपोर्ट हो चुका है। अब हमको क्या करना है, अपना एक्सपोर्ट वाला वीडियो को क्या करना है, ये इसको हम बैक कर देंगे। हमको दोबारा से वहीं पे जाना है, 960 चूज़ करना है। चूज़ करने के बाद सबसे पहले हमें मीडिया फाइल में जाना है। और मीडिया फाइल में जाने के बाद अपने को बैकग्राउंड में जाना है सर। और बैकग्राउंड में जाने के बाद अपने को ब्लैक वाला बैकग्राउंड चुनना है। और इसको थोड़ा सा हम और बढ़ा देंगे, इतना करना है बस। उसके बाद हमको यहाँ पे पीछे ले आएंगे और अपने लेयर में जो हमने वीडियो एक्सपोर्ट किया है ना अभी, उसको हम लेकर आ जाएंगे। ठीक है गाइस, इसके बाद यहाँ पर इसको फुल स्क्रीन कर देंगे। करने के बाद अपने को जहाँ पे हमने ग्रीन स्क्रीन किया था ना, वहाँ तक इसको लेके आना है। जहाँ पे इसका ग्रीन स्क्रीन आ जाएगा वहीं छोड़ देना अपने को। गाइस, अब जो मेन एडिटिंग होगी हमारी, अब देखना आप ध्यान से। हमको जो ज्वालामुखी वाला एक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल दूंगा, वो आपको वीडियो डाउनलोड करना है। और वो क्या करना है, ये जो ब्लैक वाला बैकग्राउंड है ना, इसके मीडिया फाइल में ही पीछे लगाना है हमको। और मैंने ये डाउनलोड कर रखा है, ये कर रखा है। इसको मैं मीडिया फाइल में ले लूँगा
अब हमको इसको कहाँ से लगाना है ये अपने हिसाब से एडिटिंग कर लेना, मेरी वीडियो देख के आप। यहाँ से देखो, यहाँ से मैं कट कर रहा हूँ इसको, यहाँ से मुझे यहाँ से अच्छा लगा मुझे। इसको हम लेफ़्ट कट कर देंगे। उसके बाद आ जाएंगे हम यहाँ से कट कर देंगे इसको राइट कट कर देंगे हम। राइट कट करने के बाद हमें इसको क्रॉपिंग कर देना है। ये दोनों को कर देना, नहीं तो आपका अच्छा नहीं होगा। इसको क्रॉपिंग आप कर देंगे अपने हिसाब से, जो हमको थोड़ा अच्छा लगे वीडियो। ठीक है गाइस। और गाइस हमको क्या करना है, ये जो नीचे हमारा जहाँ पे ग्रीन स्क्रीन हो रहा है ना, यहाँ से गाइस इसको भी कट कर देना है, स्लिप कर देना है। स्लिप करने के बाद हमको ये सेकंड वाली वीडियो पे जाना है और उसके बाद हमें क्रोमा की चूज़ करना है। क्रोमा की चूज़ करने के बाद हमें यहाँ पे ग्रीन कर देना है इसको। और देखो गाइस अभी कितना अच्छा लगेगा, ये बहुत अच्छी तरीके से एडिटिंग होगा, देखना गाइस ये बहुत अच्छा लगेगा आपको। गाइस ये वीडियो भी थोड़ा मुझे अच्छा नहीं लग रहा, इसको थोड़ा और क्रॉपिंग कर लेते हैं, थोड़ा सा और क्रॉपिंग कर लेते हैं यहाँ पे। गाइस देखना कैसा अच्छा लगेगा वीडियो ये। गाइस देखो कितना अच्छा वीडियो बन के तैयार हुआ, देखो आप इसको ध्यान से आराम से एक पॉइंट लेके पूरी वीडियो का सीन करना आप। अगर आप एडिटिंग को देखेंगे नहीं ध्यान से तो आप एडिटिंग कर नहीं पाओगे आप। इसको ध्यान से पूरा वीडियो को देखना, कहाँ कहाँ मैंने इसको कट किया, कहाँ से मैंने इसको ग्रीन स्क्रीन किया है, तो आप वैसे ही करना और देख के आप पूरा वीडियो बना लोगे गाइस। और गाइस आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और मेरे वीडियो को शेयर और लाइक दोनों करना गाइस। ऐसे सपोर्ट करोगे तो और भी ऐसी टिकटॉक के लिए मैं वीडियो लेके आऊँगा और अच्छी एडिटिंग आपको सिखाऊंगा गाइस। मेरे टेक्निकल चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना गाइस। थैंक यू सो मच।